अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा इस यूट्यूब चैनल तमाहापुजीर होम्योपैथी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मैं आज आप लोगों को डेक्सोन कंपनी की नेजल एड स्प्रे के बारे में जानकारी दूंगा और इस स्प्रे को आप किस किस कंडीशन में और किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। डेक्सोन कंपनी की इस नेजल एड स्प्रे नोज यानी कि नाक के लिए बहुत ही अच्छी है। अगर आपकी बार बार छींकें आती है और छींकें बहुत ज़्यादा आती है तो इस तरह की समस्या के लिए आप इस नेजल एड स्प्रे को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी नाक में सर्दी लगने से पानी बहता है, नाक में जलन होती है और साथ ही साथ स्वेलिंग होती है, तो इस तरह की समस्या के लिए भी इस नेजल एड स्प्रे बहुत ही अच्छी है। और आपकी नाक में सर्दी लगने के दौरान और आपकी नाक बंद हो जाती है, किसी किसी कंडीशन में एक नाक बंद होती है और किसी किसी कंडीशन में आपकी दो नाक बंद हो जाती है, तो इस कंडीशन के लिए आप इस नेजल एड स्प्रे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नेजल एड स्प्रे का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। सर्दी लगने के दौरान साथ ही साथ नाक बंद होने के दौरान अगर आप किसी भी ये चीज़ का अच्छी तरह से स्मेल नहीं ले पाते हैं तो इस कंडीशन के लिए भी इस नेजल एड स्प्रे बहुत ही अच्छी है। साथ साथ जो है इस नेजल एड स्प्रे एलर्जिक राइनाइटिस साथ साथ साइनोसाइटिस के लिए भी बहुत ही अच्छी है। अगर आपकी नाक से गाढ़ा पानी बहता है, साथ ही साथ अगर आपकी नाक में खुजली होती है, तो इस समस्या के लिए भी इस नेजल एड स्प्रे बहुत अच्छी है। तो फ्रेंड्स, हम जान लेते हैं इस नेजल एड स्प्रे में कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन डली हुई है। इसमें पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम, दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है क्लिक्रेकार्ब, तीसरी है हाइड्रास्टिस और चौथी है कैलिब्रोम और पांचवी है पाल्सेटिला। इस सारे के सारे होम्योपैथिक मेडिसिन सर्दी जुखाम, नाक बंद हो जाना, नाक से पानी बहना, बार बार छींके आना, इस तरह की जो भी समस्या है इस समस्या के लिए बहुत ही अच्छी है। हम जान लेते हैं इस नेजल एड स्प्रे के डोज के बारे में। बड़ों के लिए 2 स्प्रे दोनों नाकों पर और छोटे बच्चों के लिए 1 स्प्रे दोनों नाकों पर दे देना होगा। इस तरह से अगर आप इस नेजल एड स्प्रे को इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और इसका असर भी आपको जल्दी मिलेगा। इस नेजल एड स्प्रे 10 ml की फाइल में आती है और इसका प्राइस है 90 रुपीज़। अगर आप इसको ऑनलाइन पे परचेस करना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको ऑनलाइन पे परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की बात इतना ही। अगर आपको मेरा इस वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, नीचे जरूर कमेंट कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ अपनी फैमिली मेम्बर के साथ जरूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर आप नए चैनल पर नए हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। थैंक यू।